हेलो एवरीवन, तो आज मुझे एक पार्सल रिसीव हुआ है। हर्बल वैक्स पाउडर है ये, तो इसमें देखते हैं, रेट से खोल के देखते हैं कि इसमें क्या है। अगर आपको भी ये परचेज करना हो तो मैं आईडी कैप्शन में मेंशन कर दूँगी, आप वहाँ से जाके परचेज कर सकते हैं। तो चलिए इसके क्या है, तो मैं आपको लाइव अनबॉक्सिंग करके दिखा देती हूँ कि इसके अंदर क्या है। फर्स्टली ये तो सबको पता चल ही गया कि वैक्स पाउडर है, क्योंकि मुझे वैक्स कराने में बहुत ज़्यादा पेन होता है, तो मैं वैक्स नहीं करवाती हूँ। तो मैं मोस्टली कोशिश करती हूँ कि वैक्स पाउडर से मैं अपने आप ही कर लूँ। तो ये है वैक्स पाउडर, हुई है, और ये वैक्स पाउडर है। तो इसको यूज़ करके देखते हैं। डाल लिया है, आप इसे नॉर्मल वाटर से भी मिक्स कर सकते हैं या गुलाब जल से भी मिक्स कर सकते हैं, जैसे आपकी ये ऑप्शनली है, जैसा आपका मन करे आप कर सकते हैं। मैंने दोनों हैंड पे अप्लाई कर लिया है। इसमें जरूरी नहीं है कि आप ये हेयर ही रिमूव, लेट्स सी ये ड्राई, तो ये देख सकते हैं आप, ये ड्राई होने लगा है, तो मैं इसको रिमूव करती हूँ। ये नहीं मेरे हैंड में एक भी, और काफ़ी अच्छा रिजल्ट है।